हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर ओप्पो मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम वाला ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप चेक कर लेना वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर वॉल्यूम कम रहेगा तो भी साउंड कम आता है, तो आप इसे यहाँ से फुल कर देना इस तरीके से। तो अगर यहाँ से प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अगर फिर भी ठीक नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर आ जाना है नीचे। तो जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स नाम का ऑप्शन मिलेगा या रीसेट सिस्टम सेटिंग का, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सिस्टम सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी, आपके मोबाइल का कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड जो है उसे डालकर ओके कर देना है। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए, सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर लिखना है रीसेट, स्पेलिंग बस आप सही लिखना। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे, फिर यहाँ से क्लिक करके कर सकते हैं। इतना जैसे ही आप कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, या फिर आप चाहें तो रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। जैसे ही इतना कर लेते हैं, आपके मोबाइल में वॉल्यूम वाली जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। फिर आप वॉल्यूम पर क्लिक करके इसे यहाँ से फुल कर लेना, तो इस तरीके से सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।